कटिंग कराओ, शेव कराओ, आओ आओ आओ। आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं अली शान से, जिन्होंने चलता फिरता सैलून बनाया है। बिजली के बिल फोड़ नहीं हो रहे, किराए फोड़ नहीं हो रहे दुकानों के, इस वजह से मैंने फिर ये बना लिया है चलता फिरता सैलून। मैंने कहा वाह मेरे अल्लाह तेरा शुक्र है, मैंने शुक्र अदा किया मालिक का कि ये जो मैंने जो चीज़ सोच के किया था तो वो कामयाब हो गया। कुछ थे जिन्होंने मजाक भी बनाया था, लेकिन बहुत सारे थे जिन्होंने कहा हाँ हाँ आप करो माशाल्लाह बिस्मिल्लाह, उन्होंने हौसला अफजाई की, उन्होंने कहा कब करो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पी फॉर पाकिस्तान के साथ मैं हूँ रिमशा जमील। आपकी गली में सब्ज़ी बेचने वाले आते होंगे, रद्दी लेने वाले आते होंगे, लेकिन कभी आपने ये आवाज़ नहीं सुनी होगी, बाल कटवा लें, हथ करवा लें। कटिंग कराओ, शेव कराओ, आओ आओ आओ। आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं अली शान से, जिन्होंने चलता फिरता सैलून बनाया है। और ये आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं, ये गलियों में जाते हैं, आवाज़ लगाते हैं, लोग इनसे बाल बनवाते हैं, हथ करवाते हैं। इसकी मुनफरिद बात यह है कि ना तो इसमें किराए का कोई झंझट है और ना ही बिजली के बिल की कोई परेशानी, और आपके वक्त की भी बचत है। आइए अली शान से बात करते हैं और उनसे जानते हैं उन्होंने ये सैलून क्यों बनाया है और उससे इनको कितना फ़ायदा है। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि आपने दुकान क्यों नहीं बनाई, आपने ये चलता फिरता सैलून ही क्यों बनाया? मैडम आपको पता है बहुत टफ़ टाइम चल रहा है, तो बिजली के बिल फोड़ नहीं हो रहे, किराए फोड़ नहीं हो रहे दुकानों के, ठीक है, तो इस वजह से मैंने फिर ये बना लिया है चलता फिरता सैलून। दूसरों लोगों को मैंने देखा है कि वो जो है ना उन्होंने दरख्त के नीचे भी लगाया होता है फट्टा कुर्सी, ठीक है, तो उसमें भी मुश्किलें पेश आती हैं कि कोई कहता लगाओ, कोई कहता उठा देते हैं, कुछ लोग ये चीज़ें प्रॉब्लम्स होती है उसको उठा कर रखने ये वो। तो फिर मैंने ये चलती फिरती जो रेडियाँ ली उनसे भी मैंने सबक लिया। जैसे शायद आपने वो पहले बोला है कि कोई भी गली मोहल्ले में सब्ज़ी वाले भी आते हैं, सब आते हैं, तो मैंने कहा मैं भी जाऊँ। तो जब आप ये चलता फिरता सैलून ले कर गए थे गलियों में, तब लोगों का क्या रिएक्शन था? लोगों का पहले तो पता नहीं था, लेकिन बाद में लोगों का जब रिजेक्ट मिला मुझे माशाल्लाह बहुत अच्छा मिला है। इतना अच्छा मिला कि लोगों ने दुआएं दी हैं, शाबाश दी है, बहुत अप्रिशिएट किया लोगों ने, काम करवाया है, और यहाँ तक कि जितने मेरे पैसे बनते हैं उससे ज़्यादा ही दिए हैं मुझे, तो मेरा दिल बड़ा हो गया। मैंने कहा वाह मेरे अल्लाह तेरा शुक्र है, मैंने शुक्र अदा किया मालिक का कि ये जो मैंने जो चीज़ सोच के किया था तो वो कामयाब हो गया। तो अब ये लोग पहले भी हमें घरों में ले जाते हैं काम शाम करवाने के लिए, दुकानों से ले जाते हैं, मतलब वो होम डिलीवरी बन जाती है। तो यही मैंने सोचा था, मैंने कहा जब पहले भी हम कर लेते हैं तो फिर दोबारा को नया थोड़ी जाना हमने गली मोहल्लों में, तो इसलिए फिर मैंने कहा गली मोहल्लों के लिए ठीक है भाई, दुकानों को तो नहीं अफोर्ड कर सकते, तो गली मोहल्लों में चाहिए तो रिज़्क है, रिज़्क हलाल ही चाहिए, रोज़ी रोटी चाहिए, बहन भाइयों के लिए कमाना है, माँ बाप के लिए, तो बस ये दिहाड़ी लगनी चाहिए, तो वो अल्लाह पाक दिहाड़ी लगा देता है। आपका इस पर कुल कितना खर्च आया? मेरा इस पर मैडम खर्चा इस वक्त 50,000 से कुछ पैसे ऊपर ही आ गए हैं। आप किन किन एरियाज़ में जाते हैं? कोई महसूस एरियाज़ है या जहां आपका दिल करता है आप वहां चले जाते हैं? जहाँ मुझे कॉल आती है जो लगभग नज़दीक हैं एरियाज़, तो वहाँ भी चले जाता हूँ, ठीक है। वैसे फिर मेरे कुछ मखसूस एरियाज़ भी हैं, मॉर्निंग टाइम और जो है इवनिंग टाइम, ये मैंने सेलेक्ट किए हुए 2 टाइम। तो ये लियाकत बाग चौक है वहाँ, तो ये आर्या मोहल्ला इधर, उसके बाद फिर ये ससरिया चौक, अल्लाह चौक यहाँ। सैलून वाले तो काफ़ी ज़्यादा पैसे लेते हैं, आप भी ज़्यादा पैसे लेते हैं या कम? नहीं, मैं सैलून जितने पैसे नहीं लेता, मैं बहुत कम पैसे लेता हूँ, क्योंकि यहाँ मेरे जैसे परदेसी लोग आए हुए हैं, मेहनत मजदूरियाँ कर रहे हैं, वो भी परेशान होते हैं सैलून के ऊपर जाकर, रेट्स की वजह से भी और वैसे भी, ठीक है। तो पैसे लेने वालों की भी मजबूरी है, जैसे कि मैंने बताया है कि बिल भी निकालने, उन्होंने किराए भी निकालने हैं, तो हर एक लेवल है, ऊपर का नीचे का ऐसे। तो फिर जो लोग समझ सकते हैं कि उनकी ज़रूरत मैं पूरी कर सकता हूँ, फिर वो मेरे पास आए थे। मैंने रेट अपना कम रखा हुआ है, बहुत कम रेट रखा हुआ है, जो अफोर्ड कर सकते हैं सब लोग। आप इसके अलावा भी कोई काम करते हैं? जी, इसके अलावा मैं एक पार्ट टाइम काम करता हूँ, रात को शोबिज़ का काम करता हूँ, वहाँ भी मेरा ये ब्यूटिशियन का भी काम है। एक्टर्स लोग हैं उनको मैं जो है एक्टर लोगों को तैयार करता हूँ, ठीक है। उसके बाद ये डांसिंग का भी काम करता हूँ साथ उनके। जब आपने घर वालों को बताया था कि मैं चलता फिरता सैलून बना रहा हूँ, लोगों को दोस्तों को बताया था, तो आपको अप्रिशिएट किया था या आपका मजाक बनाया था? कुछ थे जिन्होंने मजाक भी बनाया था,
लेकिन बहुत सारे थे जिन्होंने कहा हाँ हाँ आप करो माशाल्लाह बिस्मिल्लाह, उन्होंने हौसला अफजाई की, उन्होंने कहा कब करो, काफ़ी ज़्यादा उन्होंने साथ दिया, उन्होंने कहा करो आप। आपको इस काम से कितना फ़ायदा है? सच पूछो तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, बहुत फ़ायदा है। किसी की अनबन नहीं है, ठीक है। अब मैं होता हूँ, मेरे कस्टमर होता है, हम दो लोग होते हैं, काम करते हैं सेपरेट माहौल में, ठीक है। अच्छी गुफ्तगू भी हो जाती है, दीन इस्लाम की भी बातें हो जाती हैं काम के दौरान, ठीक है। एक दूसरे की सलाह भी हो जाती है, तो रिज़्क भी कमा लेता हूँ। टाइम बड़ा अच्छा हंस खेल कर गुजर जाता है टाइम। और पब्लिक आती जाती जो है माशाल्लाह वो भी बड़े अच्छे अच्छे कमेंट्स दे देती है, ये चीज़ है। कितना अरसा हो गया आपको ये काम करते हुए? मुझे ये काम करते हुए टोटल 10 से 12 साल हो गए हैं। चलता फिरता सैलून वाला काम करते हुए कितना अरसा हो गया? चलता फिरते सैलून को तो अभी 2-3 माह ही हुए, ये नया नया स्टार्ट ही किया है मैंने जी। सो नाज़रीन, ये थी अली शान की कहानी। आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। इन्होंने आपको एक मुनफरिद आइडिया दिया है जिसमें ना बिजली के बिल की परेशानी है, ना किराए का झंझट है और ना ही आपका वक्त ज़्यादा लगेगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।